ये हैं फ्लावर्स एप्पल ट्री के। थोड़ी दिनों में ये रेड एप्पल से लदा हुआ होगा। अभी तो ग्रीन होंगे, पहले तो ग्रीन उगेंगे, देन दे विल बी रेड एंड राइप फ्रेग्रेंस वाले एप्पल्स। एंड दिस इज आवर गार्डन बैकयार्ड। फ्लावर्स इधर भी हैं। अभी हम सेटिंग अप माई टेबल एंड चेयर्स एंड विल बी क्लीनिंग अप एवरीथिंग। ठंड ही जाने का नाम नहीं ले रही है, तो दैट्स अ प्रॉब्लम। This is my neighbor's house and their flowers and their garden, but their apple tree doesn't give much fruit because it's अभी तक छोटा है। ये पूरे फ्लावर्स, मज़ा आ गया इस बार तो, ब्यूटीफुल। That's my bird feeder. Windmill भी थोड़ा messy है, we'll be clearing it up soon, क्योंकि अभी भी ठंड अभी इस टाइम पे 14 डिग्रीज है 31 मई को। ये हमारा घर है, मैं अंदर जा रही हूँ।